iViews. Welcome to Abdullah Tech Vision. Broadcast. हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपसे ऐसी न्यू लेटेस्ट वीडियो मिस ना हो। और अगर आप हमारे ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं तो अबाउट पेज पर क्लिक करें और दिए गए ज्वाइन व्हाट्सएप ग्रुप पर क्लिक करें। शुक्रिया। Start tutorial now. हेलो गाइस, कैसे हो सभी। आई होप कि आप सभी ठीक होंगे और अपने लाइफ को अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। तो गाइस, आ गए हम अपने टाइम के मुताबिक संडे को। तो आज की इस वीडियो में हमने आपको जानते ही हैं कि हम सीरीज़ शुरू की हुई है वीडियो मेकर की। तो आज वीडियो मेकर का पार्ट 2 आ गया है और आज की इस वीडियो में हमने आपको वीडियो मेकर में वीडियो के बैकग्राउंड में साउंड इफ़ेक्ट लगाना सीखा है कि जहां आप दिल चाहो वहां आप साउंड इफ़ेक्ट लगा सकते हो। और बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने आपको प्रैक्टिकल करके दिखाया है, बहुत ही अच्छे तरीके से। तो मुझे यार बहुत खुशी हुई, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, हमें सपोर्ट कर रहे हैं और हमें इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं। तो गाइज़, आपको एक बहुत अच्छी आपको देनी है इन्फॉर्मेशन कि हमारी अब्दुल्ला टेक विजन के नाम से एक वेबसाइट क्रिएट हुई है। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और अबाउट पेज में भी अवेलेबल हो गया है। वहाँ पे जाकर हमारी वेबसाइट विज़िट कर सकते हैं। वहाँ पर हम ऐप की लिंक दिया करेंगे। फ़िलहाल मेरी लोकल है, ब्लॉग है, तो हम इसको इंशाल्लाह आस्ते आस्ते हम अच्छे से लॉन्च करेंगे परचेज़ वाली। तो गाइज़, इसके अंदर जो मैंने साउंड इफ़ेक्ट यूज़ किए हैं और भी अगर आप साउंड इफ़ेक्ट यूज़ करना चाहते हैं तो मैंने अपनी ड्राइव का लिंक आपके साथ शेयर किया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो टिकटॉक रिंगटोन के नाम से है मेरी ड्राइव के अंदर फोल्डर, तो वो मैंने आपको दे दिया है लिंक कि आप अच्छे से इफ़ेक्ट भी डाउनलोड कर पाओ। तो मैंने अलग कट के इसके अंदर शेयर किए हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वेबसाइट का भी, इसका भी, और हमें व्हाट्सएप ग्रुप आपके लिए अवेलेबल है। जाइए, जुड़ जाइए। और ये बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। तो कम्युनिटी में जाइए, अपना पोस्ट डालिए कि कब वीडियो आनी चाहिए। लेकिन मैंने चेक किया था कि 1 PM पर ज़्यादा लोग राज़ी हैं, एग्री हैं। तो आप वोट डालिए। आज संडे है, आज तक मैं सिर्फ इंतज़ार करूँगा। तो कल मंडे से हमारी जो वीडियो है वो 1 बजे से ही होगी। जितने लोग जिस टाइम को ज़्यादा फॉलो करेंगे उस टाइम भी हमारी वीडियो आएगी। तो चले, टाइम ना वेस्ट करते हुए चलते हैं वीडियो की जाने। मैं आपका दोस्त मोहम्मद अब्दुल्ला। चलिए शुरू करते हैं आज के इस सीरीज़ को। Abdullah Tech Vision, new morning of success. तो गाइज़, जैसा कि आप इंट्रो में जान चुके हैं कि आज हम क्या करने वाले हैं वीडियो मेकर में। तो वीडियो मेकर को हमने ओपन कर लिया है, वीडियो को सिलेक्ट भी कर लिया है। और जिन्होंने वीडियो को सिलेक्ट करना, वीडियो मेकर में वीडियो को ऐड करना नहीं सीखा, वो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और ये आप हमारे ग्रुप पर जाकर प्लेलिस्ट वाला टैब में जाकर चेक कर सकते हैं वीडियो मेकर। तो वीडियो मेकर को हमने ओपन कर लिया है, वीडियो को भी सिलेक्ट कर ली है। तो अब हम यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट ऐड करेंगे। तो सबसे पहले आपको एक बात क्लियर कर दूँ जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है। तो वो बात ये है कि अगर आपके पास लाइक वाला बटन नहीं है, यानी लाइक इसके अंदर है तो सही लाइक वाला, लेकिन इसका ये अच्छा नहीं है लाइक वाला, मुझे तो अच्छा नहीं लगा। तो इस तरह आप YouTube से डाउनलोड करके यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। मैं आपको ऐड करना इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो पहली वीडियो में हमने आपको वीडियो के बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाना सिखाया था और वीडियो के अंदर म्यूज़िक को एक कट करके दूसरे चेंज कैसे करना दिखाया था। तो चलते हैं वीडियो मेकर में हम जो है। तो यहाँ पर हम म्यूज़िक वाले टैब को सेलेक्ट करते हैं। म्यूज़िक वाले पे क्लिक करते हैं। म्यूज़िक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बैक बटन के ऊपर रिकॉर्ड का ऑप्शन मिलता होगा। यहाँ से आप रिकॉर्ड कर सकते हो। एक्सट्रैक्ट इफेक्ट्स
आपसे आ गया इफ़ेक्ट वाला फीचर। यहाँ पर आपको बहुत सारे इफ़ेक्ट मिल जाते हैं। फोल्डर है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये रिसेंट है। यहाँ पर फोल्डर बने हुए हैं, ये देखिए। देखिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा फोल्डर हैं, इनमें से जानवर हैं, एनिमल्स हैं, सॉरी जानवर की वॉइसेस हैं, एनिमल्स वगैरह हैं। उसके बाद हेलीकॉप्टर की एयरप्लेन है, हार्ट्स है, पास है, बीप, बेल भी है। बेल के अंदर आपको मिल जाते हैं फायरिंग वाले। उसके बाद कार्टून में आपको बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं, फ़नी के अंदर आपको बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं। इंसेक्ट्स, इंस्ट्रूमेंट, ट्रांसलेशन में आप ड्रामा वाला सीन कर सकते हैं, तो इसी तरह कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर एक सिलेक्ट करेंगे ट्रांसलेशन 8, तो यहाँ पर ट्रांसलेशन वाले ऑप्शन में जाएंगे। ट्रांसलेशन में क्लिक करेंगे। एक बात याद रखिए कि अगर आप कोई एक यूज़ करेंगे तो आपको रिसेंट में आ जाएगा, ठीक है, फिर आप आसानी से लगा सकते हैं। देखिए ट्रांसलेशन 6 वाले लगाएंगे। ट्रांसलेशन 6 सॉरी 3 वाला। Transition 4. Transition 2. Transition 1. हम ये सेलेक्ट करते हैं, प्ले का इसको 000.0, 001.2/001.2, 001.2 out of list. यहाँ पर आपके होम के ऊपर आपने स्पूल पर अटैच करना है, तो उसके साथ ये Transition 1. Transit. Play music cover button. प्ले Play म्यूजिक music favorite button. आप फेवरेट में रख सकते हो। Use. यूज़ पे हम क्लिक करेंगे। BTN back button. आप प्ले वीडियो पे क्लिक करेंगे। Save it. Video 0. देखिए हमारी ये वीडियो चल रही है। अब हमें यहाँ पर एक लाइक का बटन दबाना है, तो हम Fade. Volume. Trim. Out. Tip. Trip. Stick. Music. म्यूजिक वाला टैब पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हम साउंड में जाएंगे, क्योंकि हमारे पास डाउनलोड पर है पड़ा है हमारे पास। साउंड वाले जाएंगे। Effect. Sounds. आपको साउंड वाले में जाना है। साउंड में जाने के बाद आपको यहाँ पर अपने म्यूज़िक में जाना है, वहाँ पर आप फेवरेट में जाकर ऐड कर सकते हैं। तो मेरे पास ऐड है, तो हम यहाँ से करेंगे। Music. Effects. Page. Out of extract audio. List. Extract audio. Local music. Recent. Favorite. मैं फेवरेट वाले टैब में जाऊँगा। Favorite. अब आपको Page 3 of 4. माई म्यूज़िक में जाकर कर सकते हैं। मैंने पहली वीडियो में शायद किया था। Recent. Abdullah 4. 0. Hand bells. Subscribe button. 001. ये मैंने अपने से डाउनलोड किया हुआ सब्सक्राइब बटन, ये देखिए। तो हम यहाँ से लाइक बटन ढूंढेंगे। Mosquito. Warning 2. Background. 80s_phone. If in dial. Like button. हम फिर होम के ऊपर स्वाइप करेंगे। ये होम के Like ऊपर button. 0. Play music. Use. यूज़ पे क्लिक करेंगे। BTN back. Save ऑप्शन video. नहीं है। Video edit play button. सो गाइस देखिए यहाँ पर हमारा हो चुका है। अब हमें यहाँ पर एक घंटी का लगाना है। Voice check. Fade. Out of tip. Effect. Stick. Head. Music. Record. Pause record. Extract. Effects. Sounds. साउंड में जाएंगे। Music. Sports. Handbells. Inspector. 0002. And list. यहाँ पर हम ये सेलेक्ट करेंगे हैंडबेल। ये मैंने खुद डाउनलोड नहीं की हुई, ये आपको इफेक्ट वाले में मिल जाएगी बेल वाले फोल्डर में। ये देखिए, इसको हम यूज़ करते हैं। Use. BTN back button. आप सुनिए। Video. Video edit play button. सो गाइस जिस वीडियो का आपको इंतज़ार था
तो गाइस ये जहाँ पर हम लाइक बोलेंगे वहाँ पर आप फोकस लाकर लाइक का बटन ऐड कर सकते हैं। तो ये थी हमारा आज पार्ट नंबर 2। तो आई होप कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो हमारा ये पार्ट बहुत ही जल्दी ख़त्म होने वाले हैं। तो आई होप कि आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, चैनल पर नए सब्सक्राइब करना। तो चलें मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। सॉरी गाइस। Quick step. Cam. Pause. 7 minutes.